तो दोस्तों ये है सतेंद्र भाई जो कि बोध गया से आए हैं, 10th क्लास में पढ़ते हैं, लेकिन फेसबुक से बहुत अच्छा खासा पैसे कमा रहे हैं और यूट्यूब पे भी कमाते हैं। अभी फेसबुक से इनका कितना डॉलर बना है इस महीने का सिर्फ अर्निंग में आप लोगों को दिखाता हूँ। आइए, ये देख सकते हो इस महीने का नेक्स्ट पे आउट आने वाला है $477, लगभग 40,000 रुपया हो रहा है। तो इस तरह से ये भाई देखिए 10th में पढ़ते हैं और फेसबुक से पैसा भी कमा रहे हैं। इसीलिए सिर्फ फेसबुक पे लोगों के वीडियोस मत देखिए, पैसे भी कमा सकते हैं ना सतेंद्र भाई? हाँ सर। कितना टाइम लगा इसको? 1 महीना में कमा लिया ना? हाँ सर। चैनल मोनेटाइज हो गया। हाँ। कॉमेडी वीडियो डालते हैं। इनका पेज का क्या नाम है? सत्येंद्र मल्होत्रा। तो ये पेज फेसबुक पे आप सर्च भी करके देख सकते हैं। और फेसबुक से अगर पैसे कमाना सीखना है तो मनोज दे चैनल को फॉलो कीजिए। आप लोग हमारे जैसे रुपया कमा सकते हैं यूट्यूब पर जाके। पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मनोज डे के देखिए क्या क्या बोल रहा है। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, सपोर्ट कीजिए। आप लोग 4 लाख सब्सक्राइब कराइए, 4 लाख 5 लाख ले।